सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जो कि बिल्कुल फ्री है और साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए तो इसके बारे में आपको पता चल जाए। हाय दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे। दोस्तों, ठंडी चीज़ों के खाने पीने की वजह से या फिर अचानक मौसम के बदलाव के चलते गले में खराश और खांसी होना एक आम बात है। कभी तो ये खांसी बलगम वाली होती है और कभी ये सूखी खांसी होती है। वैसे तो दोनों तरह की खांसी तकलीफदा होती है, लेकिन सूखी खांसी जब एक बार आना शुरू होती है तो रुकने का नाम ही नहीं लेती और इस तरह से ये रात में आपको सोने नहीं देती। हालांकि इन दोनों तरह की खांसी को ठीक करने के लिए बाजार में आपको कई दवाएं मिल जाएंगी, लेकिन अगर आपको सूखी खांसी हो गई है तो इसके लिए आपको बाजार से कोई दवा खरीदने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसके लिए आज मैं आपको एक बहुत ही आसान और असरदार नुस्खा बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप अपनी ये प्रॉब्लम घर बैठे ही मुफ्त में ठीक कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको उस नुस्खे के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि आप थोड़ी सी काली मिर्च को बारीक पीस कर किसी डिब्बे में रख लें। उसके बाद सुबह और रात में सोने से पहले 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर अच्छी तरह से मिलाकर चाट लें। बस कुछ दिन इसी तरह करने से पुरानी सूखी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का यह वीडियो आपके लिए ज़रूर फ़ायदेमंद होगा। लाइक करें अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा, कमेंट करें अगर आपका कोई सजेशन या सवाल हो, शेयर करें दूसरों के साथ भी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन घरेलू नुस्खों का फ़ायदा उठा सकें। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो के लिए आपको सबसे पहले पता चले।